जरा ध्यान से सुनना। बार बार सर्दी जुकाम और गले में इन्फेक्शन की समस्या है, हिमालया का ये वेलनेस प्रोडक्ट आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। इसमें है कुछ की इंग्रेडिएंट्स जैसे कि गुड़ूची विच इज अ नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर, मुलेठी जो कफ से राहत देगा, गले के खराश को कम करने में मदद करेगा, एंड गुगुरु विच इज एंटी इन्फ्लेमेटरी एंड डिटॉक्स करने में भी मदद करता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट्स में बताइए अगर आपने कभी सेप्टिलिन का इस्तेमाल किया है।